गर्मियों के दिन आ रहे हैं और महालक्ष्मी सेल्स आपके लिए तैयार है लेटेस्ट कंज्यूमर अप्लायसेज के साथ ब्रांडेड एयर कंडीशनर्स बेस्ट ब्रांड्स बेस्ट ऑफर्स के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में एयर कूलर जो आपके पूरे घर में ठंडी हवा से आपके दिन को और खुशनुमा बनाए सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर डबल डोर रेफ्रिजरेटर इन्वर्टर बैटरी डीप फ्रीजर विजी कूलर एलईडी टेलीविजन सेमी एंडफुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन वाटर प्यूरिफायर आर ओ प्लस यू वी आटा चक्की वॉटर डिस्पेंसर्स वाटर कूलर्सरेटर्स अप्लाइंस बेस्ट ब्रांड्स के बेस्ट ऑफर के साथ आपके लिए अवेलेबल है महालक्ष्मी सेल्स में

ज्यामध्ये भारतीयांचा मृत्यू झाला असून जखमी झालेत मृतांमध्ये महाराष्ट्रातील सहा जणांचा समावेश आहे या घटनेच्या निषेधार्थ सकल हिंदू समाजामार्फत कॅम्प तीन मधील छत्रपती शिवाजी महाराज चौकात श्रद्धांजली अर्पण करण्यासाठी कार्यक्रम आयोजित करण्यात आला होता यावेळी बजरंग दल राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अनुलोम छावा संघटना अखिल भारतीय हिंदू महासभा पार्टी आणि भारतीय जनता पार्टी आदी संघटनांचे पदाधिकारी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते यावेळी आंदोलन करण्यात आलं कल पहलगाव अनंतनाग में कश्मीर में जो आतंकवादी कृत्य हुआ उसका विरोध करने के विरोध करने के के लिए लिए शांतिपूर्वक विरोध हम सभी यहाँ पर एकत्रित हुए हैं सकल हिंदू समाज ये जो आतंकवादी घटना हुई ये आतंकवादी घटना फिर से न हो और उन आतंकवादियों को हाँ वो आतंकवादी घटना फिर से न हो और उन आतंकवादियों को सजा मिले और उनके साथ साथ उन आतंकवादियों को जिन्होंने सहायता दी उनको भी सजा मिले और ये जो आतंकवादी घटना है ये फिर से कश्मीर में ही नहीं पूरे भारतवर्ष में कहीं भी नहीं होनी चाहिए और इसीलिए ये विरोध प्रदर्शन का सिर्फ और सिर्फ एक ही संदेश है कि जब तक हिंदू एक रहेंगे तब तक हमारी एकता रहेगी तब तक हमारा समाज मजबूत रहेगा और जैसे ही हिंदू पटना शुरू होंगे भाषा जाति के नाम पर तब हम कटेंगे इसीलिए मेरा सरकार से और इस सभी समाज से एक ही अनुरोध है कि हमें एकत्रित रहना है एकता में रहना है और आतंकवाद का भरपूर विरोध करना है जय हिंद जय जै भारत जय शिवाजी, जय भवानी जय हिंद जय शिवराय जय जय श्री राम आज छत्रपति शिवाजी महाराज चौका आम्ही सकल हिंदू समाजाचे लोक मोठ्या प्रमाणात इथे उपस्थित झालो आणि जम्मू काश्मीरमध्ये जे पहलगाममध्ये जे आतंकवादींनी भ्याड हल्ला केला आणि जे पर्यटक आपले तिथे फिरायला गेलेले लहान मुलं बघितले नाहीत आया बहिणी त्यांनी बघितल्या नाहीत कोणालाही न बघता कोणालाही न जुमनता त्यांनी जे अंधाधुंद गोळीबार केला आणि त्याच्यात आपले बरेचसे लोक त्याच्यामध्ये मृत्युमुखी पडले जखमी झाले त्याचा निषेधार्थ आज सकल हिंदू समाजाचे लोक आज मोठ्या प्रमाणात इथे उपस्थित राहिले आणि त्यांनी विरोध प्रदर्शन केलं आणि मी राज्य सरकारला केंद्र सरकारला या माध्यमातून सांगीन सकल हिंदू समाजाच्या माध्यमातून की हे जे आतंकवाद आहे याला कोणताही चेहरा नाही आहे आणि हा चेहरा तुम्हाला माहीत आहे त्यामुळे हा चेहरा तिथेच ठेचला गेला पाहिजे तो आमच्या तुमच्यातलाच आहे त्या त्यावरती जे कोणी इथे आतंकवादी कारवाई करतात त्याला जे अंजाम देतात त्यासाठी सरकारचं एकच धोरण असलं पाहिजे त्यांना पण तिथे वैकुंठ धामा जागा न भेटतात त्यांना नरकात जाण्यासाठी त्यांची सोय केली पाहिजे जय हिंद जय शिवराय जय जय श्री राम आज जिस तरह भाइयों कल जो हमारे हिंदू भाइयों का सनातनियों का जो खुला नरसंहार हुआ जो खुला उनका जाति ना देखते हुए उनका प्रांत ना देखते हुए सिर्फ उनका धर्म देख के उनका नाम पूछ के कि तुम्हारा नाम क्या है और उसके बाद गोली मारा गया आज जिस तरह से भाई आप न्यूज पे देख रहे हैं कि पैंट उतार के चेक किया गया कि तुम क्या हो तुम कौन हो उसके बाद तुम्हें गोली मारा गया तो इतना बड़ा जो नरसंहार हिंदू समाज का हुआ इतना बड़ा जो हिंदुओं को खुला बोलते ना हिंदुओं को गोली मारा गया इसके विरोध में सकल हिंदू समाज की तरफ से छत्रपति शिवाजी महाराज चौक पे उल्लासनगर तीन में हम सभी सकल हिंदू समाज की तरफ से विरोध प्रदर्शन ये भारत सरकार को एक आग्रह है कि आप अभी जाग जाओ जो लोग बोलते हैं कि जातिवादी का जाति का आतंकवादियों का कोई धर्म नहीं होता है कोई मजहब नहीं होता है तो इससे आपको साफ साफ पता चल सकता है भाइयों कि किसका कौन सा चेहरा है आज हम सभी समाज के लोग आज यहाँ पे जमा हो उलास उल्लासनगर की जनता के लिए जागरूकता के लिए यहाँ पे एक सकल हिंदू समाज की तरफ से विरोध प्रदर्शन किया गया और जनता से कहा आह्वान है कि आप लोग इस बार जागरूक हो जाए वो जब गोली मारते हैं तो वो तुम्हारा नाम पूछ के गोली मारते हैं और हम जब आ, हम जब धर्म के लिए बात करते हैं तो तुम हम अपने आप ब्राह्मण क्षत्रिय शूद्र करके जातियों में बढ़ जाते हैं तो जातियों में ना बटो भाइयों प्रांतों में ना बटो हिंदू करके एक हो जाओ सनातनी करके गर्व करो और गर्व से कहो हम हिंदू है अपने जातों को त्यागो भाइयों जय श्री राम जय हिंदू राष्ट्र जय श्री निखिल चवान स्वान मीडिया उल्लासनगर ताजा घड़ामोड़ स्वान न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा